नमस्कार दर्शक बंधु प्रवास ओटी चैनल आपको स्वागत। पाणीपाग केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली लघुचाप प्रभाव में ओडिशा रे तुआ वर्षा लगी रही बेले प्राय सबु जिले में स्थिति बिगड़बार लगी। वर्षा जो बिलबाड़ी जलावन्न सह नदी नाल जलस्तर बढ़ुची। ए परिस्थिति शुक्रवार बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप सृष्टि होती। मासकर 4टी लघुचाप जो ओडिशा समेत पड़ोशी राज्य में वर्षा होती। उपर मुंडे प्रभाव प्रबल वर्षार जारी रही राज्यर जलभंडार गुड़िक उछुलबार लगी। तेज आसंता 28 तारिख में हीराकुद जलभंडार प्रथम बन्या जल निष्कासन हो। एसह राज्य में आहरी 5 दिन वर्षा होगा महानदी समेत विभिन्न नदी में बन्या आसवा आशंका सृष्टि होती। तेज आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुसार शुक्रवार बांग्लादेश निकटवर्ती उत्तर बंगोपसागर में सृष्टि होता लघुचाप क्रम पश्चिम उत्तर और पश्चिम दिगरे गति करुच्ची। आसंता 2 दिन मध्य लघुचाप पश्चिमबंग और झारखंड अतिक्रम कर। तेज लघुचाप प्रभाव राज्य में प्रबल वर्षा संभावना रही। विशेषकर उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा हो। एवं नदी गुड़िक बुड़ुवा बेले आगामी दिन में बन्या आशंका को एड़ाई दि जाई न पारे। प्रथम नदी कूलिया अंचल बन्या आशंका रही। उपकूलवर्ती जिला गुड़िक प्रबल वर्षार संभावना रही सेठाकार नदी में बन्या परिस्थिति सृष्टि हो पारे बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना मिली। तेज एमती लेटेस्ट खबर पाइबापी आम चैनल सहित जड़ित रुहतु। चैनल न आसी वीडियो टी लाइक कर चैनल टी सब्सक्राइब कर दिंतु।